क्या आप जानते हैं इस समय पूरी दुनिया के आसमान में कितने प्लेन उड़ रहे हैं और कोरोना के बाद आसमान में विमानों की संख्या बढ़ी है या कम हुई है, चलिए जानते हैं। दोस्तों, आपने रोड पर लगा हुआ ट्रैफिक तो देखा होगा, लेकिन क्या आप जानते हैं एक समय में आसमान में कितने प्लेन उड़ते हैं? आपकी जानकारी के लिए बता दें दोस्तों, फ्लाइट अवेयर की एक रिपोर्ट के अनुसार 2017 में एक समय में आसमान में लगभग 9,700 कमर्शियल प्लेन होते थे, लेकिन कोरोना महामारी के बाद इनकी संख्या में 10 से 20% की कमी आई है। फ्लाइट अवेयर के अनुसार 2021 से 2022 में लगभग 7,700 से 8,800 तक कमर्शियल प्लेन हवा में उड़ते हैं। क्या आपने भी प्लेन में सफर किया है? कमेंट में जरूर बताएं।